Hello kids, welcome again to our online class. So children, today we are going to complete our part 2 of lesson number 5, the land of sun, that is Saudi Arabia. We were discussing about the country Saudi Arabia, that it is a land of sand in the sense, it is a desert land. All thing you have so much of sand and the type of weather they were having, the climate it is, how the location it is, right? Today, few more things are there which is related to Saudi Arabia, that is vegetation and wildlife, life of the people and industries. What are the industries present there? So yeah, let us start before not wasting our time. So when it comes to vegetation, there is only one plant which is grown, that is cactus. Why? Because there is less rain, almost no rain. तो हरियाली वहीं पर ही उगा सकते हैं जहाँ पे बारिश हो, और इस स्टेट में सिर्फ मड है, मिट्टी है. सो इसके लिए यहाँ पे ज़्यादा टाइम तक यू नो यू कैन नॉट फाइंड सो मच प्लांट, सो मच ट्रीज. ओनली वन थिंग इज फाइंड विच कम्स अंडर वेजिटेशन, दैट इज कैक्टस, बिकॉज कैक्टस हैज बीन अडॉप्टेड टू दैट एनवायरनमेंट. तो उस एनवायरनमेंट, उस टाइप के वेदर में कैक्टस प्लांट ईजिली ग्रो कर सकता है, बिकॉज इट हैज सॉफ्ट फ्लैशी स्टेम विच हेल्प्स देम टू स्टोर वाटर. ओके, सो इट डज नॉट हैव लीव्स, बट उसके ऊपर कांटे होते हैं. सो कांटों की मदद से वो लोग दूसरे एनिमल से अपने आप को बचा सकते हैं. सो दैट्स व्हाई दीज कैक्टस आर मच ग्रोन ओवर देयर. सो हाउएवर पीपल आर डिगिंग वेल्स अंडरग्राउंड वाटर टू स्टोर द वाटर. ओके, तो पीपल क्या करते हैं, जहाँ जहाँ एरिया में मतलब उनको लगता है कि इस एरिया में पानी है, सो इजीली उसको अंडरग्राउंड करके वो लोग उस वहाँ पे ओएसिस बनाते हैं. यू कैन सी दिस इज व्हाट ओएसिस. सो नियर ओएसिस फ्यू ट्रीज आर ऑल्सो ग्रोन. सो ये ओएसिस ऐसा है कि एक यू नो गड्ढा खोद देते हैं और उस गड्ढे के अंदर वो पानी स्टोर हो जाता है. दे कैन स्टोर द वाटर, एंड जो आसपास के ट्राइबल लोग हैं या नोमैड्स हैं, सो वो पीपल क्या करते हैं, वो लोग यहाँ से आते हैं एंड बकेट्स लेके जाते हैं. उनके अंदर टैप वाटर नहीं आता, सो दे यूज टू टेक फ्रॉम द बकेट्स. एंड वन प्लांट लाइक वन फ्रूट आर ग्रोन मोर ओवर देयर, दैट इज डेट्स, खजूर. So that is the most specialty of Saudi Arabia. Many of our country will also purchase from the dates. Many people, Muslim people are here. So they purchase the dates from there, Saudi Arabia. So there, this is very rich. Date palm is very rich and it is very nutritious also. So with the help of artificial irrigation, artificial पानी के तरफ से थोड़े चीज वो लोग grow करते हैं, जैसे कि बादाम, tomato, and you know a type of fruits. So that is you can grow over there. So when it comes to wildlife, तो wildlife में ostrich and oryx have disappeared, क्योंकि उसको hunting बहुत करते थे, तो ये लोग hunting करके ये animals जो है ये disappear हो गए. But geysers are there, geysers haven't survived. Baboons, hyenas and ibexes also exist in large number. So they leave a lot of insects. There are many insects also. So wildlife में you can find these animals like gazelles, baboons, hyenas, ibex, and insects also. Coming next to the life of the people. So life of the people, it is same like a tribal people, because in search of food and water, these people they travel from one place to another place. इसके वजह से ये लोग, there are three types of people, that is nomads, oasis dwellers, and city dwellers. So nomads वो लोग हैं जो one place से लेके another place तक जाते हैं in search of food. So we can also call them as Bedouins. So these Bedouins, they keep sheep, goats, camels and few horses. वो लोग अपने साथ sheep, goats और horses को रखते हैं. Okay? So they move from one place to another place in search of water and green pastures. हरियाली के लिए, खाने के लिए. Okay? तो उनके जो clothes हैं, it's like a normal cloth, और जो उनके tent होते हैं, उनके जो houses होते हैं, वो क्लोथ से और एनिमल के हाइट्स के, एनिमल्स के स्किन से बने होते हुए. एंड दे आर वेरी रिच, दे आर एनिमल्स आर देयर वेल्थ. ये नोमैड्स का एनिमल्स उनके वेल्थ है. एंड दे गेट लाइक डेली मिल्क, चीज एंड समटाइम्स मीट आल्सो दे गेट फ्रॉम दिस एनिमल्स. तो जो एनिमल्स का हेयर होते हैं, ये हेयर से वो लोग अपने क्लोथ्स बनाते हैं, कारपेट्स बनाते हैं एंड रूप्स बनाते हैं. ओके चिल्ड्रन, सो एनिमल हाइड इज ऑल्सो यूज फॉर मेकिंग क्लोथ्स, फुटवेयर एंड वाटर बैग्स. सो दिस बेडोइंस, वो लोग एक जत्था होता है, उनका एक ग्रुप होता है, एंड दैट ग्रुप विल मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस
for the search of food, and this group are called as what? Caravans. जो उनका ग्रुप होता है यूजली ग्रुप ए, ग्रुप बी, ग्रुप सी, ऐसा हम इक्वल नाम दे सकते हैं, बट जो इनका सऊदी अरेबिया का जो ग्रुप होता है उन्हें कारावांस कहते हैं. ओके, सो यस, दिस बेडुइंस वो लोग डेजर्ट में अपनी पोजिशन बनाते हैं डे एंड ऑफ द मून एंड द स्टार्स एट नाइट. सो दिस बेडुइंस लर्न टू फाइंड देयर वे बाय द पोजिशन ऑफ द सन इन द डे. तो ये लोग ट्रैवल जैसा करते हैं, उनके पास कंपास नहीं होता, फोन्स नहीं होते थे, तो हाउ दे यूज टू ट्रैवल बाय द हेल्प ऑफ मून. कि सुबह मून कैसे होता है, रात में सॉरी सुबह सन कैसे होता है, एंड शाम के टाइम पे सन कौन से एरिया में होता है, देन अगेन द स्टार्स, देन द मून. सो यूटिलाइज ऑल दिस नेचर एंड विद द हेल्प ऑफ नेचर दे फाइंड देयर वे टू मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. ओके, सो दिस वेयर लार्ज रोज व्हाइट कलर का कुर्ता होता है उनका, एंड दे हैव अ व्हाइट क्लॉथ कवरिंग देयर हेड, एंड दैट क्लॉथ दे विल वेयर टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ फ्रॉम सन and cool during night. Okay, so the women, they are very fond of ornament. वो लोग तो बुर्का पहनते ही हैं और वो लोग को ज्वेलरी बहुत पसंद है, तो वो ज्वेलरीज बहुत पहनते हैं. एंड कैमल इज द मेन एनिमल फॉर देम बिकॉज विद द हेल्प ऑफ कैमल दे कैन ट्रेवल फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस, क्योंकि वही एक एनिमल है जो सैंड में चल सकता है. और कैमल को ज़्यादा पानी पीने की भी उनको उसको ज़्यादा खाना उसको ज़्यादा पानी नहीं चाहिए होता, सो दैट्स व्हाई दे यूज दिस कैमल, बिकॉज कैमल कैन स्टोर वाटर फॉर 3 वीक्स. एक बार मतलब कैमल ने पानी पी लिया तो 3 वीक्स तक वो बिना पानी पिए चल सकता है, इसके लिए वो लोग कैमल को यूज करते हैं. दैट्स द रीजन कैमल को शिप ऑफ द डेजर्ट कहा जाता है. ओके, सो वेन इट कम्स टू द सेकेंड वन, दैट इज ओएसिस ड्वेलर्स. दिस वन वॉज अबाउट नोमैड्स. ओएसिस ड्वेलर्स जो है वो लोग मड ब्रिक्स के हाउस बनाते हैं बिकॉज इट हेल्प देम टू कीप कोल इनसाइड. ओके, सो दे ग्रो क्रॉप्स एंड एक्सचेंज विद द बेडुइंस, मतलब ये लोग क्रॉप्स को ग्रो करते हैं और नोमैड्स जो बेडुइंस है ना उनसे एक्सचेंज करते हैं. सो डिस्कवरी ऑफ द मिनरल ऑयल, तो ये एरिया जो है ना मिनरल ऑयल में बहुत पॉपुलर है. जब तक ये लोगों को मिनरल ऑयल के बारे में नहीं पता था तब तक ये गरीब एरिया था. अब जैसे ही उनको मिनरल ऑयल के बारे में पता चल गया, इट मीन्स इट हैज चेंज द एरिया, इट हैज चेंज द कंट्री. So they used to sell this mineral oil to different countries which changed the lifestyle of the people. So now you can find like big cars, buses, trucks also, concrete roads also you can find over there. Aur unke gharon mein they have modern facilities like school, colleges, hospitals, ACs, swimming pools, telephones, every modern facilities you can find over there. So that's why this mineral is called as what, the liquid gold. Kyunki ye ek liquid gold ke wajah se उनको जो है उनकी लाइफस्टाइल चेंज हो गई, उनको हर वो फैसिलिटी मिलने लगी जो शायद उनको नहीं मिल सकती थी. सो दिस लिक्विड गोल्ड दे आर सेलिंग टू द अदर कंट्रीज विच चेंज देयर लाइफस्टाइल. देयर आर मेनी पार्क्स, गार्डन्स, फाउंटेन, सिनेमास आल्सो विच यू कैन फाइंड ओवर देयर. सो देयर आर लार्जेस्ट सिटीज आल्सो लाइक जिद्दा, मक्का एंड रियाद. And this Mecca is like a pilgrimage for the Muslim. Every year lakh of Muslim go to the Mecca and Medina and offer their prayers. Okay, Riyadh is the capital of Saudi Arabia. There are modern road facilities also, airways also. Next is the industries. So industries mein ye hai ki unke paas minerals zyada hai. So that's why unke paas oil refineries bahut sare hain. Like petrol ki refineries, diesel, kerosene, vaseline, etc. So petrochemical, iron and steel, fertilizers and cement and other main industries. So there are textile, leather, soap, handicrafts and processed food also which can be found in this area, in this state. And now tractors are also being used for the agriculture, and few techniques also they are using to grow crops, different types of crops. तो वो लोग क्या करते हैं, जो सी वाटर है सी वाटर में से सॉल्ट को रिमूव करके दे आर यूजिंग दैट वाटर फॉर ड्रिंकिंग एज वेल एज फॉर एग्रीकल्चर. ओके, विद द हेल्प ऑफ सम मेथड्स एंड बाई यूजिंग सम केमिकल्स, सो दे कैन यूजिंग दे आर यूजिंग सी वाटर ऑल्सो. So most of them they rear sheep and cattle on a large scale. Okay, so this was a brief explanation of Saudi Arabia about the industries, vegetation and life, wildlife and life of the people. So yes, I hope you people have understood, but you'll understand it better if you watch the video and then if you read the lesson and then watch my video. Okay children, and we'll meet soon with a new lesson. Till then you need to watch the video, read the lesson and complete the notes which are given of this lesson. Okay children, take care and goodbye.